नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपना चैनल हेल्थ रेस्पेस में। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे रेस्पिरा कॉफ सिरप के बारे में। क्या क्या काम है इसके। ये एक बहुत ही सस्ती दवा है, तो बहुत ही सस्ती कॉफ सिरप है। तो चलिए बात करते हैं इसके क्या क्या कंपोजिशन है। दोस्तों, आप देख सकते हैं इसमें अम्रोक्सल है, HCl, सल्बुटामोल है, सल्फेक्ट और गंजाफेन है। तो चलिए बात करते हैं इसमें क्या अम्रोक्सल कितना mg है। तो आप देख सकते हैं इसमें अम्रोक्सल 15 mg है और सल्बुटामोल सल्फेक्ट 1 mg है और गंजाफेन 50 mg है। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छी कफ सिरप है। इसको आप देख सकते हैं, इसको जेनो फार्मासिस्ट मार्केट में लाती है। अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में, जो ये बहुत ही सस्ती सिरप है। आप देख सकते हैं इसके प्राइस मात्र देखिए आप 23 रुपया 50 पैसा है। बात करते हैं कि कैसे खांसी में इसको आप यूज कर सकते हैं और डोज के बारे में। तो दोस्तों, अगर आपका खांसी सूखा हो और खांसते समय दम फूलना, जैसे सांस लेने में दिक्कत हो जाना या लगातार खांसी आना, उसमें भी आप इसका यूज कर सकते हैं। ये बुजुर्गों में भी आप इसका यूज कर सकते हैं। अगर 60 साल से ऊपर के हैं तो उनमें आप सेफ्टी के साथ इसको दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसे होता है कि बहुत से लोगों में खांसी हो, उस खांसी के साथ दम फूलना, ज़्यादा लगातार खांसी होना। तो बात करते हैं इसके डोज के बारे में, कैसे कैसे इसको दे सकते हैं, क्या क्या डोज में इसको दे सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपका बच्चा 3 साल से ऊपर है तो आप इसको 5 ml 3 बार दे सकते हैं। और 6 साल से ऊपर के बच्चे को 7.5 ml 7.5 ml 3 बार दे सकते हैं। और 12 साल से ऊपर के बच्चे को 10 ml 3 बार दे सकते हैं, जो कि बड़ा बुजुर्ग में भी 10 ml आप 3 बार दे सकते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत ही सस्ती सिरप है। अगर रेस्पिरा नाम से ना मिले तो आप इसका कॉम्पोजिशन मैं आपको इथी में डाल दूंगा, ऊपर डाल दूंगा या डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूंगा। आप इस कॉम्पोजिशन से मार्केट में दवा इसी नाम से ना मिले तो इस कंपोजिशन के नाम से आप ले सकते हैं। तो दोस्तों, अगर ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दें। और हाँ, अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और लाइक करके बताएं कि मेरा वीडियो कैसा लगा है। थैंक यू दोस्तों।